guys, this is Ramya and welcome back. So today I have this very interesting video, and that is I'm gonna take a 7-day challenge. Actually, I took a 7-day challenge of applying the aloe vera gel on my face, that is the raw fresh aloe vera from the plant directly, and drinking aloe vera juice every day twice. This is something that I found very unique and interesting to do, to see if actually the aloe vera works or not, or if it's just a myth that everybody tends to follow and everybody tends to advise others as well without actually knowing if it's actually gonna work or not. And there's also something very interesting that you will see in my video's first day vlog, because first of all, the vlogging is so damn difficult. Holding the camera like this all the time, it's so damn difficult, and it takes a lot of muscle power, which I really don't have. It's just all mass and no muscle. So yeah, that is why you'll see a lot of changes in the everyday vlog as well. And I'll just talk to you about the results once you have watched all the vlogs. So let's get started. Hey guys, so today is day one of the aloe vera challenge. That is, I have to drink and apply aloe vera. I have to drink the aloe vera juice twice a day, as well as apply aloe vera twice a day on my face, and I have to avoid all the junk foods that I can to keep the aloe vera, you know, effective if it is. Yes, this vlogging is very tough because holding the camera is pretty hard like this, especially if you're doing with a very heavy camera like mine. And something that I want to clear out right now is that this channel will have Hindi as well as English in the vlogs, because kai log hain jinhe Hindi samajh mein aati hai zyada acche se, aur kai log hain jinhe English hi samajh mein aati hai, and main aisi hu jo dono bol leti hu aur kafi theek thak bol leti hu. And yes, dono main isliye use karungi because I'm not exactly fluent in Hindi ki mujhe sare words se shabd acche se aa jaye, to isliye do excuse that. So without any further ado, let's get started. जो मैं ड्रिंक करूँगी नेटिव फ्रॉम पतंजलि, एंड कहने को तो ये 100% है, बट आई एम नॉट एग्जैक्टली श्योर कि 100% कुछ आता भी है, बट ओके ये है, तो लेट्स जस्ट सी व्हाट इट इज़. और ये आपको कहीं पे मिल जाएगा, किसी भी शॉप पे, किसी भी जनरल स्टोर पे आपको ये आराम से मिल जाएगा. एंड इसके अकॉर्डिंग हमें 15 to 25 ml ड्रिंक करना है विथ इक्वल अमाउंट्स ऑफ वाटर. Yes, this is it, and this is how it looks. It has all the aloe vera in the bottom. I guess I have to mix it, or I'll just have to gulp it down, because I've heard that it doesn't taste good. So yeah, cheers. Done. आज मेरे बाल काफी सीधे भी हैं. If you guys can see, right? It's super straight right now. मैंने सिर्फ ब्लो ड्राई किया, जबकि सिर्फ नो स्ट्रेट है, नथिंग, जस्ट ब्लो ड्राई. और आपको पता है मेरे कितने कर्वी बाल हैं. बट या आज काफ़ी एक नई ट्रिक यूज़ करी थी. इफ यू गाइस वांट टू नो, लेट मी नो. आज एक नई ट्रिक यूज़ करी है, हमेशा जो करती थी उससे ऑपोजिट, और इवन ह्यूमन वेदर में काफ़ी स्ट्रेट है मेरे बाल. सो आई एम रियली हैप्पी विथ इट. सो या अब चलते हैं. अब पहले मैं अपना मेकअप उतार लेती हूँ, एंड देन एलोवेरा जेल लगाने की बात है, इसलिए मैं एक पार्ट एक जगह लगाऊँगी. और इसको आप ट्राई करें कि ठंडा ही लगाएं, क्योंकि ठंडा हो तो ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा. गर्मा गर्म प्लांट से ना तोड़ के लाए इसी गर्मी में, और फिर डायरेक्ट ना लगाएं. इसको मैंने फ्रिज में काट के रखी थी, तो इसलिए ठंडी है, तो थोड़ी सूदिंग भी है, स्किन में भी थोड़ी अच्छी इफेक्ट करेगी, थोड़ी ठंडक मिलेगी. और इसको रब करें थोड़ा सा, पर थोड़ा जेंटली, बिल्कुल घुसा के नहीं, बट या थोड़ा जेंटली इसको स्किन में रब करेंगे, तो रब करेंगे तो अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगी. अंडर आइज के लिए भी अच्छा है. लिप्स पे ना लगाएं, और थोड़ा नेक पे भी लगा लें. आई हैव टू लीव इट फॉर लाइक अबाउट 20 मिनट्स, एंड देन इट विल जस्ट ड्राई ऑफ, एंड यू नो इट्स गोना गेट थिक एंड यू नो टाइट, तो तब आपको गल जाएगा कि आपको वॉश करना है. बट ये वैसे तो 10 मिनट में ये ड्राई हो जाएगा, बट यू कैन कीप इट फॉर लाइक अबाउट 20 मिनट्स. डे टाइम हम यही करने वाले हैं, नाइट में हम ओवरनाइट रखने वाले हैं. सो मैं ये लगा के 20 मिनट बाद आपसे मिलती हूँ. ओके, सो दिस इज व्हाट माय फेस लुक्स लाइक राइट नाउ.
and I have chewing gum, that's why I'm chewing something. So yeah, अफीस काफ़ी although हमने एलोवेरा लगाया था and it is moisturizing and stuff, but आपको still moisturizer लगाना बहुत ज़रूरी है after this step. बहुत ज़्यादा बैकग्राउंड नॉइज थी इसलिए अब मैं आपको इस माइक के थ्रू सब कुछ बताऊंगी तो, और प्लीज़ एक्सक्यूज माई वेरी टायर्ड फेस, बहुत ज़्यादा ही, और कोई मेकअप भी नहीं है फेस पे, तो ऑफ कोर्स आपको पूरा नेचुरल दिख रहा है कि मेरा फेस कैसा दिखता है. तो हाँ, ये रूटीन मैं फॉलो कर रही हूँ. तो इसमें मैंने क्या किया है कि मेरे एक्ने काफ़ी हद क्या है रेड है, और काफ़ी ज़्यादा रेड है, और ये ब्लैक नहीं है, और रेड मतलब न्यू स्कार्स हैं जो कि फेड हो जाते हैं. और इस रूटीन से मैं वही ट्राई कर रही हूँ कि मेरे नए नए रेड स्कार्स जो हैं वो चले जाएँ. मैं आपको सब कुछ फास्ट फॉरवर्ड करके दिखा रही हूँ, डे वन डे टू एवरीथिंग. और टू बी वेरी ऑनेस्ट, ये जो ड्रिंक है एलोवेरा जूस बहुत ही गंदा टेस्ट करता है, बट आप कंटिन्यूस पीते रहते हैं तो आपका थोड़ा बहुत वो जो टॉलरेंस होता है ना वो बढ़ जाता है. ध्यान रखिए कि आप ठंडा ही लगाएं, ठंडा लगाना बहुत जरूरी है. गर्मा गर्म लगाएंगे तो सही में उसका आधा यूज़ तो वहीं चला गया, ठंडा लगाएंगे तो कूलिंग इफेक्ट थोड़ा डबल हो जाता है. और मैं एक पीस एक ही साइड रखती हूँ, दूसरी साइड नहीं लगाती हूँ, क्योंकि आप एक जगह से अगर आपका कोई एक्टिव पिंपल है तो वो आप ट्रांसफर कर देंगे और वो सही नहीं होगा. और हर एक के बाद मॉइस्चराइज करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है. मैंने कई जगहों पर यहाँ पर दिखाना भूल गई, बट मैंने किया है, और हर टाइम करना आपको ज़रूरी है, क्योंकि वॉश आप कर रहे हैं एलोवेरा को, और नाइट के बाद भी जब आप सुबह उठ के वॉश कर रहे हैं तो भी आपको मॉइस्चराइज लगाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है. और मेरे को तो नहीं लगा बहुत ज़्यादा कि बहुत ज़्यादा इफेक्ट आया हो, बट हाँ काफ़ी हद तक मेरे स्कार्स लाइट हो गए थे और मेरा फेस काफ़ी ग्लोइंग लगने लग गया था, जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही बेनिफिशियल है, क्योंकि आपका फेस अगर ग्लो नहीं करेगा तो आपका फेस बहुत डल और टायर्ड दिखता है, वो मुझे लगता है. और मैं बीच में बीमार भी हो गई थी तो मेरी शक्ल आपको थोड़ी बहुत टायर्ड बहुत ज़्यादा भी लगेगी, और स्पेशली नाइट टाइम पर मेरी जो आँखें आपको लग रही है जो बहुत ज़्यादा टायर्ड है, वो इसी वजह से क्योंकि मैं पूरे टाइम एडिटिंग करती रहती हूँ या कुछ ना कुछ काम कर रही होती हूँ रात को लेट नाइट, तो इस वजह से मेरे मेरी आईज जो है वो काफी टायर्ड एंड रेड हो जाती है. मेरे को काफी हद तक सेवेंथ सिक्स्थ डे पे मेरे काफी मुझे इफेक्ट दिखने लगा था, उससे पहले तक मुझे इतना इफेक्ट नहीं दिख रहा था, और मेरे एक्स्ट्रा दो पिंपल्स और आ गए थे बिकॉज ऑफ मैंगो ईटिंग. बट हाँ, उसके अलावा मैं सिर्फ स्कार्स पे फोकस करूँ तो स्कार्स काफी हद तक लाइट होगा. अगर आपको लगता है कि आपको ट्राई करना चाहिए आपको, तो फिर आप जरूर करें और मेरे साथ जरूर शेयर करें. ओके गाइस, सो आप तो आप समझ गए होंगे कि मैं हिंदी में बात करूंगी, एंड हिंदी एंड इंग्लिश बोथ, बिकॉज मैं हिंदी में प्रॉपर फ्लुएंट नहीं हूँ. अब मैं आपको अपना रिजल्ट बताती हूँ. मेरा बेसिकली जो मैंने नोट किया है वो ये था कि काफी हद तक जो थे कि फेस का ब्रेकआउट जो था, मतलब एक्ने निकलना और एक्ने और आना, काफी हद तक कम हो गया है. एंड ऑल्सो मेरी जो एग्जिस्टिंग मार्क्स थे वो काफी हद तक कम हुए हैं. मैं ये नहीं बोलूंगी कि कम्प्लीटली गायब हो गए हैं, क्योंकि वो नहीं हुए हैं, वो कम्प्लीटली गायब नहीं हुए हैं, बट हाँ काफी हद तक कम हो चुके हैं, विच इज एक्चुअली यू नो बेयरेबल है कि हाँ अगर आप सेवन डे कर रहे हो और आपको थोड़ा बहुत भी इफेक्ट दिख रहा है तो एक्चुअली इट्स गुड. तो बेसिकली आपको ये रूटीन में रखना पड़ेगा कि आप जो ये रूटीन जो मैं आपको दिखा रहा है वो भी वो आपको एक्चुअली एवरी डे करना पड़ेगा, तो एक्चुअली आपको तब जाके रिजल्ट अच्छा मिलेगा और तब जाके आपके फेस पे सब कुछ क्लीन हो जाएगा. मेरे हिसाब से तो इट वाज अ हिट, बिकॉज एक्चुअली मेरे को तो फेस पे काफी हद तक ग्लो एज वेल एज दी एक्ने स्कार्स का फेड दिखा. अगर आपको लगता है, आपको लगा है कि ब्लॉग्स में थोड़ा बहुत भी हुआ है, तो लेट मी नो इन द कमेंट्स डाउन बिलो कि ये चैलेंज आपके हिसाब से वेस्ट ऑफ टाइम था या फिर अच्छा था. या दैट्स इट, और लेट मी नो आपको ऐसा और भी कोई चैलेंज देखना हो जिसमें मैं कुछ ऐसा ट्राई करूं फॉर लाइक 7 डेज और व्हाटएवर यू वांट मी टू डू, आई जस्ट डू इट. अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको ये चैलेंज करना चाहिए तो प्लीज आप करें और मुझे टैग करें और मुझे आपका बिफोर एंड आफ्टर दिखाएं, जिससे मुझे एक्चुअली अच्छा लगेगा कि आप लोग इससे इंस्पायर होके, मेरे वीडियो से इंस्पायर होके कोई चैलेंज फॉलो कर रहे हैं. ये कोई भी कर सकता है, कोई भी कर सकता है, बिकॉज एलोवेरा जूस भी बहुत चीप प्राइस में मिल जाता है, और एलोवेरा एलोवेरा का जो लीफ प्लांट होता है वो तो आपके घर में भी होता है, और अगर आपके घर में नहीं मिलता है तो आप ग्रोसरी स्टोर से आराम से खरीद सकते हैं. और एक लीफ मेरे 7 डेज आराम से चल गया था, एंड में जाके मेरा लीफ थोड़ा छोटा छोटू हो गया था, इसलिए मैंने एक नया लीफ काट लिया था, बट आप एक को 7 डेज आराम से चला सकते हैं. अगर आपको अच्छा लगा ये वीडियो सो डू हिट दैट लाइक बटन एंड सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इस चैनल को आपकी सब्सक्रिप्शन की जरूरत है. नोटिफिकेशन बेल बटन को आप जरूर दबा दें, जिससे आपको नया वीडियो बिल्कुल भी आप मिस ना करें. या अगर हाँ, मैंने नया वीडियो कुछ मेकअप से रिलेटेड सोच रखा है, तो अगर आपके पास कुछ आइडियाज हैं जो आप चाहते हैं मैं करूँ, तो डू लेट मी नो कॉमेंट्स में, आप जरूर डाल दें कि मैं क्या करूँ मेकअप में जो आपको देखना हो, और मेजॉरिटी जो बोलेगी मैं वो करूंगी. अगर आप में से कोई कुछ नहीं बोलेगा तो मैं अपने मन की कर दूंगी.
सो या अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी. आई विल सी यू गाइस. बाय.